जी पेपर चेक करे भाई साहब, गुड्डा चेक करे, क्या बात। हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर मेकिंग व्लॉग। सो भाई साहब आज मेकिंग का व्लॉग है। और सुनाए आप सब कैसे हैं, ईद की तैयारियां कैसी चल रही है, सब कमेंट में बताएं। किसने भाई साहब कुर्बानी में क्या क्या लिया है, जल्दी कमेंट में बताएं। सो इंशाल्लाह आज का व्लॉग बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि बनाने जा रहे हैं जोड़ा और न्यू डिज़ाइन क्रॉस में। भाई साहब क्रॉस तो बहुत कॉपी हो गया, मैंने सोचा यार चलो इसमें जो है कुछ चेंज लाते हैं क्रॉस डिज़ाइन में। सो आज जो है वही चेंज मैंने लाया है, तो इंशाल्लाह बहुत मज़ा आने वाला है। बाकी हमें भी अच्छा लगता है, हमें देख के लोग बनाए कॉपी करें उस डिज़ाइन को। तो बस गाइस बातें कम, भाई साहब व्लॉग स्टार्ट करते, कंटिन्यू करते, इंशाल्लाह मेकिंग स्टार्ट करते। सो टेबल हमारा फुल रेडी है, बस जाते हैं टेबल पे भाई साहब वर्क स्टार्ट करते। बहुत मज़ा आने वाला है, क्रॉस डिज़ाइन बनाएंगे, क्रॉस में चेंज लाया है आपके भाई ने। सो बहुत ही मज़ा आने वाला है। लेट्स गो, चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है।
आजकल बहुत बोरियत है भाई, मैं एंटरटेनमेंट करके ब्लॉग्स बना के अपना दिन गुजारता हूँ। ये काफी सिक्योर है और सपोर्ट भी है, पेमेंट आप निकाल भी सकते हो। तो जाके मेरा कोड यूज करो, मजे करो, इन्फॉर्मेशन कमेंट में पे में।
जी दोस्तों, ये चेक कर सकते हो भाई साहब, ये हमारे ब्यूटीज रेडी हो गई है। हा, क्या बात है यार। प्योर जर्मन में चेक करे जी, पेपर चेक करे भाई साहब, गुड्डा चेक करे, क्या बात है यार। डिजाइन चेक करे, इसके कार्ड चेक करे, कितने फिनिशिंग से आपके भाई ने बनाया है। एक जोड़ ये देख सकते हो, ये जोड़ भी मैंने खुद डाला है। जोड़ की वीडियो में नहीं लगा सका क्योंकि बहुत मेहनत है इसमें, टाइम लगा इसमें। ये देख सकते हो, फ्रंट इसका चेक करें, क्या बात है यार। और ये हो गया लाल, हा, क्या बात है जी। अब इसको मैं चेक करता हूँ, इसका वेट कैसा है। सो गाइस, ये चेक करें यार, हम इसका वेट दिखाते चलिए आपको। जस्ट चेक करें इसका, बहुत परफेक्ट वेट मैंने रखा है, देख सकते हो। चेक करें गाइस, गुड्डे का साउंड चेक करें और ब्यूटी चेक करें। इंशाल्लाह इसकी फ्लाइट में दिखाऊंगा तो बहुत ही मजा आएगा। ये गेमर गुड्डे इंशाल्लाह अच्छे गेम में ये उड़ाऊंगे इंशाल्लाह, ये देख सकते हो। साउंड चेक करें। आप सब भी बताएं कि नेक्स्ट डिजाइन कौन सा बनाए इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग में, और ये कैसा डिजाइन था सब बताएं, ये देख सकते हो। और आपके बाइक के मेकिंग का कौन कौन फैन है, जल्दी इस ब्लॉग को लाइक करें। सो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह न्यू ब्लॉग में, नए ब्लॉग के साथ इंशाल्लाह। मुझे दीजिएगा इजाजत, अल्लाह हाफिज।